हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे सिरप कोल्ड के बारे में, जो कफ कोल्ड फीवर में यूज़ की जाती है। इसमें आपको पैरासीटामोल, फ्लाइनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनेरामाइल मेलेट और सोडियम सिट्रेट सिरप जैसे कारगर सॉल्ट्स देखने को मिलते हैं, जो कफ कोल्ड फीवर के लिए यूज़ की जाती है। बेस्ट रिजल्ट के लिए दिन में 2 से 3 बार यूज़ करें। वह इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें, जो पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है। थैंक यू।